नहीं बेचते हो? अंडे बेचते हैं ताकि होगा किस तरह देते हो अंडा? 400 रुपए देते हैं जबरदस्त। कितना बेचते हो? बाजार है? बस जिसको दाल लेके चलते आंटी इनको करना ना, अंडा किसी मुर्गी है, किसी देसी मुर्गी किसी से मिल जाए ना, देसी मुर्गी लेके ना उस पे इसके बच्चे निकलवाने चाहिए। जैसे मिलती नहीं। हाँ ना, मिलती तो नहीं, मिल जाती है, मिल भी जाती है, लेकिन ये मिल जाती है असील मुर्गियाँ मिल जाती है ना, वो बैठ के ना। तो हम दोबारा मुर्गी नहीं मिल रही है कोई तंजीम क्या थी। फिलहाल इसको तुसी बढ़ाओ ना, छोटे चूजे चूजे रखो, ऐसा को मतलब पता चला ना कि तुसी भी चूजे पर ऐसे ही नहीं को बच्चे के डाल। हाँ नहीं दी बच्चे के डालो ना, अंडे जड़े बेनिया नहीं, ये नहीं बेनिया, ये नहीं बेनिया, कुकड़ी को दबाओ, कोई कुकड़ी किसी को लो चावल ना, भले भी किसी को लो मेरी उसी उसने नहीं कहना। अभी कितनी आपके पास? बस यही है, यही रही है। कुकुर इतने बड़े बड़े हो हमारे, मुर्गा भी मार गया, कोई मुर्गा नहीं। आप ताको नहीं ना पता। उधर से भी एक मुंह निकाल रही है। ओ मेरी नहीं, वो किसकी है? वो मेरी बहन की है। कितनी है? वो वैसे आपने पहन के रखी। उनमें मुर्गा है? ये ना आप इधर आए ना, हाँ दूर से बनाते जाएं फिर दरवाजा खोलें। अंडे देते हैं? दे दीजिए। आजकल ज्यादा बेचते किधर हैं लोग? मदई में घर से आके ले जाते हैं 600 की आजकल 10 इस वजह से घर में कम इस्तेमाल करते हैं आजकल। ठीक है, अच्छा मैं रेट अच्छा मेरा सब्जियां मेरी की और जो अंडे और मुर्गी वो आती है नहीं पता, आप उस तरह से चूजे की मुर्गी लेंगे तो इनके पास लोले भी हैं, बस इनके 10-12 अंडे रखते हैं और उसका चूजे तैयार करते हैं, वो सबसे चूजों वाला है। डॉक्टर साहब इतना भी गाँव है ना, वो देखो थी है ना जी। अब इरादा है और देते बकाया नहीं देते। गदर भी है ना बड़े से बाबा से ऐसे से दूसरे ने आन करते हैं ये बड़ा बता दिया खाना का मामा को आन देखा उधर मौजूद कर के अगला महीने जो है ना उस पे थी उसी के साथ मनी बेटे नहीं छोड़ देते तुम यार तो डक कर पोता